यील्डिंग प्लांट। दीज आर द नेचुरल प्लांट और वेजिटेबल प्रोडक्ट और मे बी मिक्सचर ऑफ बोथ यूज्ड होल और ग्राउंड फॉर्म टू फ्लेवरिंग द वेरियस फूड। इट्स ओरिजिन्स अकर इन द एशिया। होम ऑफ द स्पाइसेस इज इंडिया। इट इज ऑल्सो द मेजर एक्सपोर्ट ऑफ द स्पाइसेज वर्ल्ड वाइडली। अबाउट 80 प्लांट स्पीसीज आर इंट्रोड्यूस्ड इन द स्पाइस यील्डिंग प्लांट। 30 species are found in the India. What is the spice? Spice, it is the hard part of plant used in pulverized or powder or milled state. And what is the condiment? Condiments used for the flavoring the food, having sharp taste, which used after cooked food. Properties of spices. First one, do not have nutrition value. Second, they are antioxidant or preservative property. Third one, give the flavor to the food. Fourth one, usually mask the bad or unpleasant odor of the food. Fifth, mostly aromatic vegetative material. Sixth, having essential oil, which are volatile in nature. They give pungent smells due to alkaloids are present in them. Sometimes they give color to the fat and water soluble pigment. Example, crocin in saffron, curcumin in turmeric. Food adjust and appetizer. They stimulate the appetite by increasing flow of gastric juice. These are the some spice yielding plant. First one is the ajwain. Botanical name is the Trichospermum ammi. It's belong to family Umbelliferae and its seeds are used as the condiment. Second is asafoetida, that is the higs. Botanical name is Ferula asafoetida. It's also belong to the family Umbelliferae. Its oleogum resin is used for the spice yielding. Third is basils, Kali Tulsi. Its botanical name is Osimum basilicum. Belong to family Lamiaceae. Its seeds or its oil used in different food. Fourth is capsicum, that is called chili ya aapki mirch. Botanical name is Capsicum annuum. Its belong to family Solanaceae. So it's used. Its dried fruit is used. Next, caraway. It's called the jeera. Carum caraway. Belong to family Umbelliferae. Iska seeds of food jo hai dono use kiya jata hai aur oil bhi iska jo hai aapka flavoring ke liye use kiya jata hai. Next is the small cardamom. That is the choti ilaichi. Lateria cardamom. Belong to family Gingiberaceae. छोटी इलायची आपकी जो है क्वीन ऑफ स्पाइसेस कहा जाता है। इसका फ्रूट और सीड जो है दोनों ही हम जो है यूज करते हैं। नेक्स्ट इज द लार्ज कार्डेमम एमोमम सेप्टुलेटम बिलोंग टू फैमिली जिंजिबेरासी। इसका सीड्स जो है आपका फ्लेवरिंग एजेंट के लिए यूज किया जाता है। इंडियन केशिया दैट इज कॉल्ड द तेज पत्ता। इट्स बोटनिकल नेम इज सिनेमम Tamila. It's belong to family Loraceae. Its leaves are used in the food. Next, cinnamon. That is the dalchini. Botanical name is the Cinnamomum gelaticum. Its family is belong to Loraceae family. Its bark is used for the flavoring of the food. Then next one is the clove, long. It is called the Sagium aromaticum. Another name is Eugenia caryophyllus. It belong to family Myrtaceae. Iski floral flower bud jo hai use ki jati hai as a medicines bhi use ki jati hai aur as a spice yielding bhi use karte hain. Next is the coriander, dhania. It's
Scientific name is the Corundum sativum, belong to family Amblyphyraceae. इसकी जो फ्रेश स्टेम और लीव्स है ये दोनों ही आपकी, इसके अलावा इसका जो ड्राई फ्रूट है आपकी यूज की जाती है फूड को फ्लेवर देने के लिए. नेक्स्ट कमी सफेद जीरा, कुमिमम टाइमिनम, बिलोंग टू फैमिली एम्बिलिफेरेसिस, इसका सीड्स जो है यूज किया जाता है. नेक्स्ट आपका आता है ब्लैक कमी, काला जीरा, नाइजिला सेटिवा, एम्बिलिफेरे फैमिली से बिलोंग करता है, इसका सीड्स जो है यूज किया जाता है. नेक्स्ट आपका आता है कड़ी पत्ता, दैट इज द मुराया कोएंजी, बिलोंग टू फैमिली क्रूटासेस, इसका जो पत्ता यूज करते हैं कड़े पत्ते के रूप में. देन आपका आता है डिल या सोया, इट्स इज द एनीथियम सोवा, बिलोंग टू फैमिली एम्बिलिफेरी, तो इसका जो राइप सीड्स होता है वो हम यूज करते हैं. नेक्स्ट इज द फिनर सौंफ, फिनिकम बुल्केर, इट्स आल्सो बिलोंग टू फैमिली एम्बिलिफेरेसी, इसका जो राइप फ्रूट जो है हम यूज करते हैं. नेक्स्ट आपका आता है फेनुग्रीक, मेथी, ट्राइगोनिला फ्यूनम रेक्यम, बिलोंग टू फैमिली लेगमिनेसी एंड इट्स सीड्स एंड लीव्स बोथ आर यूज्ड. नेक्स्ट आपको आता है गार्लिक, लहसुन जिसे हम बोलते हैं, एलियम सेटिवम, बिलोंग टू फैमिली लिलेसी एंड दिस क्लोव्स इज यूज्ड. जिंजर अदरक, जिंजिबर ऑफिशनेल्स, जिंजिबिरासिस इट्स फैमिली एंड इट्स फ्रेश एंड ड्राई राइजोम्स बोथ आर यूज्ड. नेक्स्ट इज द मिंट, पुदीना, मेंथा अरबेंसिस, ये भी आपकी जो है लेमेसी फैमिली से बिलोंग करता है, इसकी लीव्स यूज की जाती है. नेक्स्ट आपका था मस्टर्ड, सरसों, ठीक है, लेकिन इसमें क्या है कि हम जो राई की बात करते हैं तो दैट इज द ब्रासिका नाइग्रा, ब्रासिकेसी फैमिली से बिलोंग करता है और इसका सीड्स जो है यूज किया जाता है. नटमेग या जायफल, मृष्टिका फ्रेग्रेंस, मिटिकासिस फैमिली से बिलोंग करते हैं, इसका जो ड्राई सीड्स होता है जिसे हम कर्नल कहते हैं वो यूज करते हैं. पिपर, काली मिर्च, पिपर नाइग्रम, पिपरासिस, ये आपके मोस्ट ऑफ द फूड में जो है हम यूज करते हैं, तो इसको जो है किंग ऑफ स्पाइसेस कहते हैं और इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टी भी काफी अच्छी है, तो स्पेशली लंग से रिलेटेड जो प्रॉब्लम होती है उसमें काली मिर्च हम खाते हैं. पोपी, खस, पेपेवर सोमनीफेरस, बिलोंग टू फैमिली पेपेविरासिस, इसका सीड्स यूज किया जाता है. सैफ्रॉन, केशर, दैट इज कॉल्ड द कोकस सैटिवस, इट्स बिलोंग टू फैमिली एरिडासिस, इट्स ड्राई स्टिग्मा इज यूज. तो ये मोस्टली जो हम कलर और आपका जो फ्लेवर देने के लिए जो है हम केसर यूज करते हैं, जो कि हम कहते हैं दैट इज द गोल्ड ऑफ द प्लांट किंगडम. नेक्स्ट आपको आता है टर्मेरिक, हल्दी, करकुमा लौंगा, जिंजिबिरासिस, इट्स ड्राई एंड राइजोम इज यूज्ड. तो मोस्टली हल्दी जो है आपके फूड में हम डालते हैं और ये कलर जो है आपकी घी में डालने के बाद जो है कलर और फ्लेवर देती है, तो इसको पकाया जाता है.